हेलो दोस्तों, आज आप इस वीडियो में देखेंगे कि होंडा लीवो का फ्रंट डिस्क ब्रेक को मैकेनिक प्रॉपर सेट कैसे करता है और डिस्क ब्रेक में ऑयल का लेवल कैसे चेक किया जाता है। मैकेनिक सबसे पहले डिस्क ब्रेक फ्रंट के 2 स्क्रू खोलकर ब्रेक की प्लेट को ऊपर से खोलता है और उसमें ऑयल के लेवल को प्रॉपर चेक करता है। जैसे कि ये देख सकते हैं, ये आधा ऑयल हो चुका है। मैकेनिक इस नए ऑयल से इसको फुलफिल करेगा और जो नया ऑयल डाल रहा है उसे .3 बोला जाता है। .3 ऑयल मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग इसके अंदर फुलफिल किया जाता है। उसके बाद ब्रेक की सेटिंग नीचे से की जाती है, क्योंकि नीचे डिस्क पैड लगते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यह डिस्क ब्रेक हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम के प्रिंसिपल पर काम करता है।